सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आप अपने वीवो के डिवाइस में कीबोर्ड साउंड को कैसे बंद करेंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। कीबोर्ड साउंड को बंद करने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल आपको अपने वीवो डिवाइस की सेटिंग्स को ओपन करना होगा। देन आपको क्लिक करना होगा साउंड्स एंड वाइब्रेशन पे। साउंड्स एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करने के बाद जो है आपको थोड़ा स्क्रॉल करना होगा एंड यहाँ पे आपको काफ़ी सारे फीचर्स मिलेंगे। तो यहाँ पे आप देख पाएंगे अदर साउंड्स एंड वाइब्रेशन में आपको मिलेगा टच साउंड। ठीक है, ये जो आपका टच साउंड रहता है तो सिंपल आपको इसको ऑफ़ कर देना होगा और टच वाइब्रेशन को भी आपको ऑफ़ कर देना होगा। जैसे आप इसको ऑफ़ करेंगे तो आपका जो कीबोर्ड का साउंड रहेगा वो भी बंद हो जाएगा। लाइक आपको टच साउंड बंद करना है, देन आपका डायल पैड टोन्स, ठीक है, इनको आपको बंद कर देना होगा। बंद करने के बाद आपका जो कीबोर्ड का साउंड रहता है वो पूरी तरीके से यहाँ पे बंद हो जाएगा। ओके, सो टॉपिक इस कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।